નમસ્કાર દોસ્તો તમે છો તમારી મનપસંદની યુટ્યુબ ચેનલ મિશન બ્લોગ પર આજે આપણે એક નવા ઉત્તર ગુજરાતની યાત્રા પર જઈ રહ્યા છીએ ત્યારે જો તમે આ ચેનલ પર નવા હો તો તમે આ ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ નહીં કરી હોય તો દોસ્તો સબસ્ક્રાઈબ બટન પર ક્લિક કરી નાખો અને બાજુમાં રહેલ બેલ ઘંટી પર પણ ક્લિક કરો જેથી કરીને તમારી પસંદના વિડીયો સૌથી પહેલાં તમને મળે તમને જાણ થાય તો અવિરત રીતે આ ચેનલ સાથે જોડાયા રહેજો તો ચાલો આજે આ વિડીયોમાં તમને એવા એવા દ્રશ્યો જોવા મળશે જે તમે ક્યારે જોયા પણ નહીં હોય એવી માહિતી પણ છે જે તમે ક્યારે જાણી પણ નહીં હોય તો વધુ સમય નહીં લગાવતા દોસ્તો આપણે વિડીયો ચાલુ કરીએ છીએ તો ચાલતે હે ઉત્તર ગુજરાત કી શેર પર ઉત્તર ગુજરાત કી યાત્રા પર सबसे पहले हम जाएंगे बहुचरा जी जो गुजरात के महसाणा जिले में आया हुआ है बोचराजी बोचराजी माता जी के भक्तों के आस्था का बहुत बड़ा स्थान है एक शक्तिपीठ है तो आइए फिर हम देखते हैं बोचराजी माता जी का मंदिर तो हम पहुंचे हैं बहुचरा जी के मंदिर सुबह के पांच बजे से पहले मंदिर शुरू हो जाता है मंदिर के बाहर दोनों की तरफ दुकानों की लाइन लगी हुई है वहाँ पर माता जी का प्रसाद और खिलौने मिल रहे हैं तो हम जाते हैं मंदिर के रास्ते पे हम देखते हैं बड़ा प्रवेश द्वार दिखाई देता है जो बहुत अच्छा है बड़ा है और धीरे धीरे अंदर जाते हैं पाँच बजे की आरती के लिए लोगों का भक्तों का तांता लगा हुआ है अंदर जाते ही हम देखते हैं कि मंदिर बहुत अच्छा लाइट डेकोरेशन में अच्छा नज़ारा दिखाई दे रहा है मंदिर के पर जो त्वचाए है वो हवाओं में लहरा रही है मंदिर अलग अलग कलर के डेकोरेशन में बहुत अच्छा नज़ारा सुंदर नज़ारा दिखाई दे रहा है तो बहुचरा जी माता जी की आरती का दर्शन हो गया है सुबह के पाँच बजे हो चुके हैं सुबह की आरती को मंगला आरती कहते हैं तो मंगला आरती के दर्शन के लिए भक्तों की लाइन लगी हुई है माता जी को श्रृंगार किया जा रहा है मंदिर के बाहर के परिसर को हम देखें तो बड़ा सा परिसर और एकदम क्लीन चुखाई दिखाई दे रही है भक्तों का तांता लगा हुआ है मंदिर को बहुत अच्छी तरह से लाइट डेकोरेशन से सुशोभित किया हुआ है और नजारा बहुत अच्छा है बहुचरा जी मंदिर के अनेक पर्चे हैं। माता बहुचरा जी जो बावन शक्तिपीठों में एक शक्तिपीठ है वो महेसाणा के जिले में बेचरा जी गाँव में आया हुआ बहुचरा जी का मंदिर है मंदिर के सामने बाहर की ओर हम देखते हैं तो एक मुर्गे की प्रतिकृति हमें दिखाई दे रही है जिसे हम माता जी के वाहन के स्वरूप में हम पूछते हैं इस पवित्र स्थल में मन को बड़ा सा शांति और सुकून सा अनुभव होता है यदि आप जा चुके हैं बहुचरा जी तो कमेंट में अवश्य लिखिए और लिखिए जय बहुचर आगे के सफर में हम एक ऐसे स्थान पर जा रहे हैं जिसको वर्ल्ड हेरिटेज में स्थान दिया हुआ है आप भी जान जाएंगे टूक समय में कि वो कौन सा स्थान है यदि आपने अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हम इस वीडियो के आखिर में एक ऐसा दृश्य दिखा रहे हैं जो आपको बड़ा ही आनंद आएगा जिसका इंतजार कर रहे थे वो स्थल हम पहुंच चुके हैं वो स्थल का नाम है रानी की वाव जो पाटन में आई हुई है तो हम देखते हैं रानी की वाव पाटन के जो सोलंकी राजा भीमदेव सोलंकी थे उसकी रानी उदयमती ने रानी की वाव का निर्माण किया हुआ है जो एक कलाकृति का अद्भुत नमूना है जिसको वर्ल्ड हेरिटेज में स्थान भी दिया हुआ है तो चलो हम देखते हैं रानी की वाव जो पाटन में आई हुई है यह अद्भुत सुंदर और अलंकृत वाव रानी की वाव नाम से जो पहचानी जाती है वो रानी उदयमती ने अपने पति भीमदेव सोलंकी के याद में बनाई हुई है देश विदेश के लोग इस वाव की कलाकृति और सुंदरता को देखने के लिए अक्सर आते हैं इस रानी की वाव के बारे में आपने अवश्य कहीं न कहीं पटा होगा कहीं न कहीं देखा होगा लेकिन इस वाव को देखने के लिए आपको आना पड़ेगा गुजरात के पाटन में जो पहले गुजरात की राजधानी भी हुआ करती थी तो चलो हम देखते हैं यह रानी की वाव यह रानी की वाव सात कोठे की है इस वाव में 340 से ज़्यादा भी स्तंभ है जो कलाकृति से जड़े हुए हैं। इस वाव में 800 से अधिक ऐसे शिल्प है जिसकी कलाकृति देश दुनिया में नोंद नहीं मानी जाती है यह वाव बनाने का समय जो स्थापत्य निर्माण हुआ उसमें 40 साल जितना ज़्यादा समय लग चुका था यह वाव इतनी हेरिटेज है भारतीय आरबीआई की सौ रुपये की नोट के पीछे ये पाटन की रानी की वाव की सभी अंकित की गई है जो हम देखते हैं चलो अब हम जाते हैं सहस्त्रलिंग तलाव की ओर जो तकरीबन पाटन की रानी की वाव से एक किलोमीटर की दूरी पर है और रास्ता भी कितना अजीब है रास्ते में आपको बंदर बंदरिया देखने तो अचूक मिल जाएंगे तो आप देख रहे हैं सहस्त्रलिंग तालाब जो पानी से भरा नहीं है खाली है लेकिन आप उसकी कला कुतरनी उस, उसके ढांचा को अच्छी तरह से देख सकते हैं सहस्त्रलिंग तालाब को सिद्धराज जयसी ने बनाया था अपनी माता मिनल देवी के कहने से सिद्धराज जयसी ने लोगों के कल्याण के लिए सहस्त्रलिंग तालाब बनाया इस तालाब को सहस्त्रलिंग तालाब इसलिए नाम रखा गया क्योंकि इस तलाव के किनारे पहले एक हजार शिवलिंग थे और उसके नाम से सहस्त्रलिंग तालाब उसके नाम से जाना जाता है इसकी कला कारीगरी बेझोड़ और नमूनेदार है इसके किनारे पर थी जो मूर्तियाँ कलाकृति के नमूने वो वहाँ पर संग्रहित किए गए हुए हैं तो ये दिख रहे हैं आप सहस्त्रलिंग तालाब पाटन में जो सहस्रलिंग तालाब आया है उसके अवशेषों से हम ये देख सकते हैं कि अभी तो वो वहाँ पर कोई कलाकृति मौजूद नहीं है लेकिन उसके अवशेष जो मिले हैं उससे जाना जाता है कि बहुत नमूनेदार और कलाकृति से भरा हुआ सहस्त्रलिंग तालाब है उसको राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया है उसकी जो नमूनेदार मूर्तियाँ है जो कलाकृति है उसको देखने के लिए देश प्रदेश से लोग आ रहे हैं बहुत अद्भुत वहाँ पर एक म्यूजियम खड़ा किया हुआ है वहाँ पर जो सहस्त्रलिंग तालाब से जो कलाकृति मूर्तियाँ जो मिली है वहाँ पर रखी गई है आप आपना आ रहे हैं, तो बंदर की मूर्तियाँ तो आपको सभी दिख जाएगी वहाँ वहाँ सभी जगह बंदर आपको दिखने मिल जाएंगे रास्ते में हमें बड़ी सी नहर दिख जाएंगी जो नर्मदा नदी से निकली हुई है और पूरे गुजरात को पानी की सुविधा प्रदान करती है तो दोस्तों ये रहा हमारा बहुचराजी और अट्टन का ब्लॉग ऐसे ही अच्छे अच्छे ब्लॉग देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक अवश्य दे देना और शेयर कर देना तो तभी के लिए बाय बाय